सो गाइस, ये जो कंप्लीट पीसी बिल्ड है 1 लाख रुपीस का एक कंप्लीट पीसी बिल्ड है विद RTX 5050। तो अर्पित भाई, इसमें हम लोगों ने क्या क्या कंपोनेंट्स यूज किए? अपन ने कंपोनेंट्स यूज किया इंटेल का अल्ट्रा 5 245 का प्रोसेसर। फिर इसमें यूज किया अपन ने गीगाबाइट का UDB 860ME गेमिंग वाईफाई मदरबोर्ड। रैम यूज किया है 16GB का कॉर्सर वेंगेंस का। इसमें अपन ने SSD यूज किया है XPG का 1TB SSD। तो इसमें अपन ने ग्राफिक कार्ड यूज किया Inno 3D RTX 5050 का। फिर अपन पावर सप्लाई बात करें तो कॉर्सर का CX 650 वॉट SMPS है। फिर हमने लिक्विड कूलर इसमें यूज किया है आइस मास्टर का 240mm। सबसे आखिरी में आता है अपना कैबिनेट जो कि है एंटी स्पोर्ट्स का 4 फैंस कैबिनेट RGB वाला। ओके, सो टोटल पीसी बिल्ड का क्या कॉस्ट जा रहा है? पूरा टोटल पीसी बिल्ड का कॉस्टिंग आएगा अपन को 1 लाख ऑल इंक्लूसिव GST। तो गाइस, अगर आपको कंप्लीट पीसी बिल्ड बाय करना रहेगा तो आप कल गेमिंग को जरूर कांटेक्ट कर सकते हो। अर्पित भाई का नंबर मैंने पिन कमेंट में दे दिया है।